बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे किचन में बन रही है चटपटी मज़ेदार सी तह वाली चिकन दम बिरयानी और इस रेसिपी को मैंने आपके लिए आसान कर दिया है। टाइम नहीं लगेगा आपको, फटाफट से बनकर तैयार हो जाएगी। बहुत आसानी के साथ बन जाएगी और बिरयानी खाना सबको पसंद होता है, मगर बहुत से लोग कतराते हैं बिरयानी बनाने के लिए क्योंकि टाइम ले जाती है और इसमें कटिंग करके रखनी पड़ती है बहुत सारी चीज़ों की और बहुत प्रोसेस के साथ उनको लगता है गुजरना पड़ेगा। मगर ऐसा नहीं है, आज की रेसिपी आपने मुकम्मल देखनी है क्योंकि मैं आपको बहुत आसानी के साथ इस रेसिपी को बनाना बता रही हूँ और चटपटी मज़ेदार बिरयानी बन जाएगी। तो चलें पहले रेसिपी देख लेते हैं। इस रेसिपी के लिए आपको चिकन अपनी मर्ज़ी से लेना है, जितना आपको बनाना है चावल के हिसाब से। तो ये मेरे पास तकरीबन 1.25 किलो के करीब चिकन है। इसको मैंने धोकर स्ट्रेन कर लिया है, बाउल में ऐड कर दिया क्योंकि मैंने इस बाउल में मिक्सिंग करनी है। टमाटर मैंने चिकन के हिसाब से ही लिए हैं। मसाला जितना ज़्यादा आप बनाएंगे उतना ज़्यादा ही ये बिरयानी जो है अच्छी बनेगी। 1 किलो टमाटर हैं। धनिया, पुदीना और हरी मिर्चें भी हम साथ ही शामिल कर देंगे। इसके अलावा हम दही भी शामिल करेंगे। दही 1 पाव है। मैं 1.5 किलो सेला राइस की बिरयानी बना रही हूँ, उस हिसाब से मैं टमाटर और दही का मसाला बनाकर तैयार करूँगी। तो मैंने 1 पाव दही इसमें शामिल कर दी है। ये बीट करके शामिल करना ज़रूरी नहीं है यहाँ पर। इसके अलावा मैं रेडीमेड बिरयानी मसाला इस्तेमाल कर रही हूँ। होममेड बिरयानी मसाले की मेरे चैनल पर काफ़ी अच्छी रेसिपी मौजूद है, वो भी देख सकते हैं आप। इसके अलावा मैं इसमें 1 टीस्पून केवड़ा एसेंस ऐड कर दूँगी। आप यहाँ पर बिरयानी एसेंस भी ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा मैं इसमें यहाँ पर एक्स्ट्रा नमक भी शामिल करूँगी। जो पैकेट का मसाला मैंने शामिल किया है इसमें नमक कम रहता है, मिर्चें सही रहती हैं, तो आपने अपने हिसाब से इसमें नमक शामिल करना है। मैंने 4 टीस्पून इसमें नमक शामिल कर दिया है और इसमें 1/4 टीस्पून के बराबर ऑरेंज फूड कलर शामिल करके इन तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करके एटलीस्ट आपने इसको आधे घंटे के लिए मैरिनेट करके रखना है। ये ज़रूरी है, आपने ये ज़रूर करके रखना है क्योंकि बोटियों में भी इसका जो फ्लेवर है बिरयानी का वो रच बस जाता है। तो ये प्रोसेस कर लेंगे। अभी मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने इसको मिक्स कर लिया है, साथ साथ मैंने आलू भी बॉईल कर लिए। तो ये हाफ डन है, यानी 50% मैंने इनको बॉईल किया है ऑरेंज फूड कलर डालकर। हमारी ये दोनों चीज़ें बिल्कुल रेडी हो गई हैं, बस अब कुकिंग स्टार्ट करेंगे। 1 कप के बराबर मैंने पतीले में तेल डाला है। साथ साथ हम थोड़े से गरम मसाले भी शामिल कर देंगे, जिसमें 3 टीस्पून ज़ीरा है, तो 2 से 3 बादियान के फूल लेंगे, थोड़ी सी काली मिर्ची हैं, थोड़ी सी लौंग है और 1 सिनेमन स्टिक है। ये गरम मसाले मैंने कम मिकदार में इसलिए शामिल किए हैं क्योंकि पैकेट के मसाले में भी गरम मसाले होते हैं। चंद सेकंड्स के लिए इनको कुक करेंगे, उसके बाद हम इसमें प्याज शामिल कर देंगे। प्याज और टमाटर का आपने इसमें अच्छा मसाला बनाना है ताकि अच्छी से इसकी बिरयानी का जायका बन सके। तो यहाँ पर प्याज भी मैंने तकरीबन 1 किलो के बराबर ले ली है, बारीक काट लिया है। इसको हमने अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद हम इसको हल्का सा ब्राउन कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए प्याज थोड़ी सी सुनहरी होना शुरू हो चुकी है। बस इसके बाद जो हमने चिकन को मैरिनेट करके रखा था वो ऐड कर देंगे। यहाँ पर देखिए चिकन ने पानी भी रिलीज़ किया है, इट मीन्स कि हमने इसको मैरिनेट करके रखा था। मेरे पास तकरीबन 1 घंटे का टाइम था, तो मैंने इसको 1 घंटे के लिए रख दिया था। आप कम से कम इसको आधे घंटे के लिए ज़रूर रखिएगा। यहाँ पर इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और साथ ही हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर देंगे। ये अदरक और लहसुन आप स्टार्ट में चिकन में भी ऐड करके इसको मैरिनेट करके रख सकते हैं। 2 टेबल स्पून अदरक का पेस्ट ऐड किया है और 2 टेबल स्पून मैं इसमें लहसुन का पेस्ट ऐड करके अच्छे से मिक्स करूँगी। यहाँ पर आपने थोड़ा सा हाई फ्लेम रखना है क्योंकि अभी हम इसकी मिक्सिंग कर रहे हैं। साथ ही हम इसमें हाफ डन उबले हुए आलू भी शामिल कर देंगे। इसको डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसको कवर करके रख देंगे क्योंकि चिकन ने भी गलना है और आलू भी हमने हाफ डन किए हैं, तो दोनों को गलाने के लिए हम तकरीबन इसको 10 मिनट्स देंगे। तो इस तक तकरीबन 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। आलू हमारे गल चुके हैं। चिकन में थोड़ी सी कसर है और कसर रखनी है। ज़्यादा टेंडर कर लेंगे चिकन को तो फिर चिकन टूटना शुरू हो जाता है। अभी जो आपको बिरयानी में कौरमा नज़र आ रहा है, इसमें इतना पानी रहना चाहिए। बिल्कुल भी आपने इस कौरमे को ड्राई नहीं करना है, वरना नीचे से ये लग जाता है। और इसके अलावा हमने चावल भी इसमें ऐड करने होते हैं। चावलों को भी हम कसर रखकर बॉईल करते हैं, इसलिए इसमें इतना पानी रहना चाहिए ताकि उनको भी स्टीम मिल सके। तो यहाँ पर मैंने कुछ लेमन स्लाइसेस ऐड कर दिए हैं, मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें से आधा बिरयानी का कौरमा निकाल लेंगे। मैं चूँकि तह वाली चिकन दम बिरयानी बना रही हूँ, इसलिए ये कौरमा निकाल रही हूँ। अगर आप तह वाली बिरयानी नहीं बनाएंगे तो एज इट इज़ आपने इसके ऊपर बॉयल किए हुए राइस ऐड करने हैं।
तो यहाँ पर मैंने आधा कौरमा निकाल लिया है। बाकी जो नज़र आ रहा है आपको इसमें पानी भी काफ़ी मौजूद है, थोड़ी सी चिकन है, आलू भी हैं इसमें। अब इसमें हम आधे चावल शामिल करेंगे। ये सेला राइस है, 1.5 किलो चावल हैं। इनको मैंने 6 से 7 टीस्पून नमक और ज़ीरा डालकर बॉयल कर लिया। ज़ीरा मैंने 3 टीस्पून डाला था। नमक हमने इन चावलों को बॉयल करते वक्त परफेक्ट रखना है, कम नहीं रखना, वरना ये फीकी बिरयानी बनती है। अब ये जो कौरमा निकाला था वो हम इस तह में लगा देंगे, बाकी बचे हुए चावल भी ऊपर से रख देंगे। या सरफेस पर हमने पानी में थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर और 1 टीस्पून केवड़ा एसेंस को घोलकर डाल दिया है। यहाँ पर धनिया पुदीना की लेयर बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे। आसान तरीके से बनाऊंगी, जायकेदार बिरयानी बनेगी। 10 मिनट के लिए कवर कर दिया था। 10 मिनट के बाद आपने इसका ढक्कन हटाना है। स्टीम निकलने का वेट कीजिएगा, फ़ौरन से मिक्स मत कीजिएगा वरना चावल टूटना शुरू हो जाते हैं। और चावलों को बॉयल करते वक्त भी आपने 2 कन्नी रखनी है। थोड़े से चावल सख्त रखेंगे तो जो बिरयानी का पानी होता है उसमें चावल काफ़ी अच्छे स्टीम लगने से गल जाते हैं। तो बस एक साइड से मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। चावल का एक-एक दाना आपको खिला-खिला नज़र आ रहा होगा और एक-एक चावल के दाने से बहुत ज़बरदस्त मज़ेदार सी बिरयानी की खुशबू महक रही थी। ये बहुत टेस्टी, बहुत मज़ेदार बिरयानी बनती है। आसान तरीके से मैंने आपको इसको बनाना बताया है। बस चिकन को मैरिनेट करके रखना है, फटाफट से बिरयानी बनकर तैयार हो जाएगी। जो लोग बिरयानी खाना पसंद करते हैं, बनाना पसंद नहीं करते, उनके लिए भी एक आइडियल रेसिपी है। कटिंग आपको नहीं करनी है, आप किसी और से कटिंग करवा लें। आप बस बिरयानी बनाएं इस तरह से, ज़बरदस्त चटपटी मज़ेदार बिरयानी बनेगी। घर के मसाले से अगर बिरयानी बनानी है तो मेरे चैनल पर काफ़ी रेसिपीज़ मौजूद हैं। मैंने बहुत मज़ेदार बिरयानी के मसाले आपको बनाने बताए हैं। इस तरीके से भी आपने ज़रूर ट्राई करना है बिरयानी को, इंशाल्लाह पसंद आएगी। और इस बिरयानी को आपने हरे रायते के साथ एंजॉय करना है। ये बहुत मज़ेदार बिरयानी बनती है और रायते के साथ तो इसका मज़ा दुबाला हो जाता है। आपने ज़रूर ट्राई करना है। कमेंट, लाइक, शेयर भी आपने ज़रूर करना है। इजाज़त दें मुझे, इंशाल्लाह दोबारा आऊँगी एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।